बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम। मैं इलियास मज़हर, उम्मीद करना तो सारे ठीक ठाक हो सो। तो अज चले टोबा टेक सिंह चाचू ही आ गया है, चाचू ही जाना है, मैं भी अबू भी जाना है ना टोबे। तो मेरे कपड़े पहले इस्त्री होए पैन, फिर अम्मी मैं आखा हूँ मैं नहीं पाने, अम्मी दूसरे कपड़े इस्त्री कर रही है। बाकी चाचू का बेटा मोटरसाइकिल भी दे के चला गया, इस मोटरसाइकिल से जाना है टोबे। तो कपड़े इस्त्री हो पैन, कपड़े इस्त्री होने फिर जल्दी जल्दी निकलने हैं, चलने हैं टोबे टेक सिंह। चाचू कुछ चीज़ें खरीदनी, चाचू के नाल चीज़ें लैनियां ना, तो तू भी आ जा, चलो रले चलने हैं। तो पहले अम्मी कुछ ऐले कपड़े इस्त्री कीते मेरे सफ़ेद कलर ही ना, तो मैं ये नहीं पाए क्योंकि मेरे सफ़ेद कपड़े मेरे को गंदे जल्दी हो जाते ना, तो मैं इस गलू पाइंदा नहीं। अम्मी इस्त्री कीते पर मैं नहीं पाए, जैकेट नाल जी है अपर जो होंगी उत्ते करने वाली वो भी इस्त्री हो पे। उस तो बाद मैं नीले कपड़े इस्त्री करवा रहा हूँ, कमीज़ है पे जो कहते कोई नहीं इस्त्री होया, तो ये अम्मी इस्त्री कर रही है। अम्मी इस्त्री कर लेंगे ना, फिर ये पाइया तो पा के जल्दी जल्दी निकलने हैं, लेट काफ़ी ज़्यादा हो जानी है जी। अम्मी बाहर आया बैठा, तो अबू भी तैयारी कर लेना, फिर निकलने हैं जल्दी जल्दी। मैं हूँ कपड़े चेंज कर लो, कपड़े चेंज करके तुम फिर मिलना। लैनी किश किश बाबा नहीं है तो कोई नहीं डिसाइड होया किश किश लैनी है। बाकी कपड़े भी मैं पा लें। चाचू तू मैं पूछे कि चीज़ लैनी, चाचू आंदा इसे थोड़ी मैं डिसाइड की खड़ा अगर चल रहा तू वेख लें जैसे जैसे मैं लैनी है। तो हूँ चलने हैं, घरों निकलते पे, मोटरसाइकिल रेडी है, एक दिन होर जाना बाबा अभी तो ब्रेक ही है नहीं, चाबी खोल ब्रेक अगली कोई नहीं, पैर वाली है टुट गई। तो चलो चलिए हूँ टोबे, बाकी टोबे इंजॉय कर मजे कर घूमना है। यदि हालत काफ़ी ज़्यादा खराब है, चलो चलिए अगर जाके वेखते हैं धोपदा नहीं धोपदा, केड़ी चीज़ लेनी तो केड़ी चीज़ नहीं लेंगे। अज एक थोड़े वास्ते सरप्राइज ही है जो कि अबू मैं लैके देना, अबू भी अज इस गलू जा रहा ना, मैंने एक चीज़ लैके देनी है। बाकी वेने तो भी कही सा केड़ी चीज़ है। राया बेचना इन्हें कुछ वो बोली लवाने वो लवाने वास्ते इतने आया, तो बोलियाँ लगती खलियां साढ़े कुछ ये खड़े ने। बाकी ये राय दियाँ डेरियां डेरियां मंडी पहले आए हैं। Trust, yeah. No, I don't wanna waste what's left. And on we'll go through the wastelands, through the highway. 7300 रुपये रेट लगा है। बाकी मंडी चलाया इन्ना ज़्यादा, तो जी आज की मौजूदा मार्केट के हिसाब से रेट आई ना, वो 7300 रुपया आई जोड़ा कि आज लगा है, तो वेच दिता है। पहले चलिए जो दूसरे काम करना राया हूँ लेने, राया तुला के फिर असें निकलने हैं क्योंकि मंडी साढ़ा होर काम कोई नहीं। तो मंडी ज़्यादा है, चेक करो बंदे मतलब बंदे घट है, राया ही राया, क्योंकि अजकल फसल ही है ना, राया ही राया। दरवाजा देखने हैं किन्ना VIP पर एक पल्ला सिंगल पल्ला ना, फ्रेम के छदे फ्रेम के छदे ऐसा कुछ पसंद आया जी। ये दीवार से लगन पिंजरा लैन वास्ते आए हैं, तो किन्ने खूबसूरत तोते, आहा नहीं तो बहुत मजा आ रहा है। अल्हम्दुलिल्लाह पिंजरा जो ना असा लै लिया। बाकी इतने चाचू और काफ़ी खूबसूरत परिंदे रखे हुए ने, परिंदे वेखते मेरा दिल भी परिंदे वास्ते मंगदा पिया। ऑस्ट्रेलियन तोते, कबूतर चेक करो कितने खूबसूरत ने जी। अब हाँ वो तो की हो जाता
बड़े लिख देंगे इधर को मैं आगे ऐसे नहीं तेरे नाम ले जाएंगे अच्छे नहीं वो जाते घर में रख कर गया अच्छा चलो चलो चेक करो किन्ने खूबसूरत ने ऑस्ट्रेलियन तोते हां कबूतर कबूतर चेक करो मैं इतना एक्साइटेड हां ये कबूतर देखने वास्ते ते लैन वास्ते भी हौलो ले ली सा इंशाल्लाह है कबूतर चेक करो ओ चेक करो मुर्गे तो मैनू एडा नहीं शौक कबूतर चेक करो बाकी चाचू ने पिंजरा दिता है काफ़ी बेहतरीन है अब ये वास्ते गुल्लक नहीं लेने जेडे होंगे दूसरे रबड़ के गुल्लक नहीं होंगे गुल्लक इन्होंने बच्चे सच्चे देंगे ना तो कुछ ही ले लिया नहीं भैया कुछ ही रख ले दी चार बांध के ना तो टंग ले दी है ओ कुछ नु ला के ना हां कोई नहीं कुछ नु बच्चे कर लो ले के हां तू ले के चलो चलिए ऐसा ही पिंजरा लिया ते जेडे पिंजरे इधर फिर सानू ना पिंजरा में लेना है ना पिंजरे दा बहुत ज्यादा शौक है ते मैं जेडी चीज लेनी है ना वो कोई कमाल दी होनी है मेरे बहुत ज्यादा शौक लगा है अब्बू जाल वाला अब्बू के मैं ले देना ते अब्बू भी ले के दे थोड़े बाकी असा हुन दरवाजा लेना ना चाचू दा दरवाजा लेने वास्ते घूम रहे हैं ये कुछ खुरलियां बाकी इथे लकड़ दे दरवाजे भाई इथे रख चलो वे बिचू मेरे को ते काबू होता ते मैं चाचू दे सेंटर ही रख लै था मैं सेंटर फोटो ही और नहीं सेंटर नहीं फोटो इथे अल्हम्दुलिल्लाह दरवाजा भी ले लिया चाचू वास्ते जो दरवाजा लेना आया था दरवाजा भी ले लिया ना लिखी गया रक्षमसी चा के लाई सिर्फ मैं दस देना भाई दरवाजा तो ले लिया दरवाजा भी चाचू वास्ते ले लिया काफ़ी टाइम घूमन तो बाद लक्कड़ दरवाजा लिया लक्कड़ दरवाजा भी खेड़ा ते आया कुछ दरवाजा गुड लुकिंग सो हॉट चेक करो दरवाजा कितना खूबसूरत है चाचू लामना ही हवेली की बाहर साइड देना ते उसने लैना ले रब लिया वो स्टील है या सिल्वर है फ्रेंडली मैं घर पहुंच आया तो आज इतना खुश हूँ इतना ज़्यादा एक्साइटेड है ना भाई आज मैंने बहुत ही ज़्यादा खुशी है एक चीज़ लैन दी है आया ठीक है तो दूसरी जी चीज़ लैन दी है ना वो तुम थोड़ा तो पता है बाकी मैं दसे ना मैं लैके आया पिंजरा तो पिंजरे जी चीज़ लैंदी वो तुम विखाई को नहीं वो तुम विखाई ना भाई मैं अज काफ़ी ज़्यादा खुश हाँ इतना खुश हाँ ना इतना खुश हाँ दिल भर गया मैं लैके आया ऐ वाली चीज़ा ऐ चेक करो रंगत इन्हों की मैं अजीब लैके आ बैठा ऐ चेक करो एक कितना खूबसूरत लगता पे जे ते दो मैं लैके आया पैरट तोते पता है आस्ट्रेलियन या केड़न कमेंट करके मैं दस्यो मैनू इन्हों का नहीं पता भी ये केड़न दो ये लैके आया तो बाकी जी चीज़ा लैनियां ना वो हौली हौली तुहानू पता लग सी तो मतलब कि ये चीज़ा बहार का मौसम शुरू होया ना खूबसूरत मौसम अजकल बहुत ज़्यादा है ये सी मेरे कुछ आज की वीडियो उम्मीद करना कि तुम चंगी लगी लाइक करो चैनल को सब्सक्राइब कर दो वीडियो अपने दोस्तों शेयर कर दियो फकीर ना इस कर चले मियाँ खुश रहो हम दुआ कर चले अल्लाह हाफिज़ बाय बाय इंशाल्लाह ये ज़रूर चीज़ा लैके हम अल्लाह हाफिज़